मैं गर्मी हूँ, मैं बरसात हूँ, मैं मार्च में आता हूँ और जुलाई में चला जाता हूँ। तो वही मैं जुलाई में आता हूँ और सितंबर में चला जाता हूँ। बरसात को पसंद करने वाले लाइक करो और कमेंट में हैशटैग रेनी सीजन लिख दो। तो वही गर्मी को पसंद करने वाले सब्सक्राइब करो और कमेंट में हैशटैग समर सीजन लिख दो। गर्मी के दिनों में मिलती है गर्मी की छुट्टियाँ, तो वही बरसात के दिनों में कोई भी छुट्टियाँ नहीं मिलती है, लेकिन बच्चे बरसात का बहाना बनाकर स्कूल नहीं जाते हैं। गर्मी के दिनों में आप लोग आइसक्रीम जम के खा सकते हो, तो वही बरसात के दिनों में आप लोग पकौड़े खा सकते हो। गर्मी के दिनों में आप लोग वाटर पार्क, वाटरफॉल और मोस्ट फेमस नानी के घर घूमने जा सकते हो। तो वही बरसात के दिनों में चुपचाप घर में बैठो, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। बरसात के दिनों में ज्यादा एक्सीडेंट होते हैं, लेकिन गर्मी के दिनों में कोई बाहर ही नहीं निकलता।